رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال سبحانه يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة وقال عز وجل إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون قال وكيع بن الجراح رحمه الله تعالى البشرى تكون في ثلاث مواطن عند الموت وفي القبر وعند البعث انتهى كلامه رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن الميت إذا وضع في قبره إنه يسمع خفق نعالهم حين يولون عنه إن كان مؤمنا كانت الصلاة عند رأسه وكان الصيام عن يمينه وكانت الزكاة عن شماله وكان فعل الخيرات من الصدقة والصلة والمعروف والإحسان إلى الناس عند رجليه فيؤتى من قبل رأسه فتقول الصلاة ما قبلي مدخل ثم يؤتى عن يدخل إلى أن قال صلى الله عليه وسلم وإن الكافر إذا أتي من قبل رأسه لم يوجد شيء ثم أتي عن يمينه فلا يوجد شيء ثم أتي عن شماله فلا يوجد شيء ثم أتي من قبل رجليه فلا يوجد شيء صحه ابن حبان رحمه الله الحديث كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تمام تعریف ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی ہر ظاہری و باطنی نعمت پر شکر اس عظیم رب العالمین احکم الحاکمین الہ العالمین کے لیے ہے جو ہم سب کا رب ہے خالق ہے مالک ہے اور وہی حقیقی معبود ہے اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے ہم سب اس کے محتاج ہیں وہ غنی ہے ہر سانس اس کی محتاج ہے وہ توفیق دے تو ہم عمل کر سکتے ہیں وہ بچا لے تو ہم بچ سکتے ہیں وہ ثابت قدم رکھے قدموں کو جمع دے تو ہم جم سکتے ہیں رحم فرمائے ہم پر تو ہمارے لیے آسانی ہوگی عذاب اگر ہم کو دے دے تو ہم برباد ہو جائیں گے
अवीम उसकी शान है। ईमान और अमल सालेह से उसको मोहब्बत है। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अलअज़ीम। सलातु सलाम इसके बाद अल्लाह के आखिरी नबी इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाते गिरामी पर, जिन्होंने कसरत से अपनी नमाजों में और आम दुआओं में भी कब्र की तकलीफ, कब्र के अदाब से अल्लाह की पनाह तलब की है और अपनी उम्मत को इस बात की ताकीद और तालीम दी कि अल्लाह से, अल्लाह की अदाब कब्र से पनाह मांगा करो। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। حمد و صلات کے بعد یہ پیارا سا سلسلہ جو मौत से जन्नत का, जन्नत तक का सफ़र, इस मौजू पर मुश्तमिल मुख्तलिफ प्रोग्राम्स हर हफ्ता इसी वक्त मुख्तलिफ वसाइल तवासुल सोशल मीडिया पर पेश किए जा रहे हैं, सिलसिलेवार दुरूस चल रहे हैं। आपने पिछले दर्स में सुना कि इंसान को जब कब्र में दफन कर दिया जाता है या इंसान जब मर जाता है, चाहे वो मदफून हो या महरूक हो, जला दिया जाए या निगल लिया जाए या दफन कर दिया जाए, जो भी उसका मामला हो, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये निज़ाम है कि फरिश्ते दो उसके पास आते हैं, कब्र में उसकी ज़िंदगी होती है जिसको हमने बताया था कि ये बरज़ख़ की ज़िंदगी है, और उससे सवालात किए जाते हैं। पिछले दर्स में हमने ये सुना और मालूम किया, रब के बारे में पूछा जाता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा जाता है और दीन और मज़हब के बारे में पूछा जाता है। मोमिन होगा तो सही जवाब देगा, काफिर मुनाफिक होगा तो जवाब गलत देगा, और फिर इन जवाबों का ये असर होता है, सही जवाब देने के बाद कब्र की नेमतें उसको मिलती हैं, जन्नत की ठंडी हवाएं आती हैं, जन्नत के कपड़े उसको पहनाए जाते हैं, जन्नत का बिछौना इसके लिए बिछाया जाता है, और दूसरी अगर हालत हो जाए अल्लाह की पनाह, अल्लाह मुझे और आपको उससे महफूज रखे कि हम हा हा कहते रहें, वहां ला अदरी कहें, तकलीद का नुकसान होकर हमें, हमारी मुंह से ये निकले कि मैंने जो सुना वो कहा, तो फिर फरिश्तों की मार पड़ेगी, कब्र का अजाब होगा कि जिस अदाब से अल्लाह की पनाह मांगने का हमें हुक्म दिया गया, खुद अल्लाह के मुसलमानों ने कसरत से मांगा। यहां तक बात पहुंची थी और बात रुकी थी यहां पर कि भाई जब ये तय है, क्या कब्र का फितना, फितना आजमाइश, कब्र के सवालात तय है, हमको सवालात भी बता दिए गए, जवाबात भी बता दिए गए। आमतौर पर सवालात होते हैं तो जवाबात नहीं पता होता है। आपने कितने अब तक जिंदगी में इम्तिहान दिए होंगे, क्या आपको जवाब मालूम था अगर चोरी ना की होती, ना की हो, इंशाल्लाह नहीं किए होंगे, पेपर आउट नहीं हुआ था तो आपको क्या जवाबात मालूम हुए, नहीं मालूम। कितनी मेहनत आपने की, अल्लाह हू अकबर, कितनी मेहनत कराई भी जाती है, हद तो यह है, हंसी भी आती है, यह हंसी जो है तकलीफ की हंसी है। अरे साहब बच्चों के एग्जाम्स आ रहे हैं, हाफिज जी, मौलाना साहब बच्चों के एग्जाम्स आ रहे हैं, आप एक महीना जरा न तशरीफ लाएं, क्यों, बोर्ड का एग्जाम है, फाइनल एग्जाम है,
मुश्किल इम्तिहान है, प्रिपरेशन चाहिए, इस्तेदाद की ज़रूरत है, तैयारी चाहिए, तो आप कुरान की एक महीना छुट्टी कर दें, रोक दिया जाता है, मालूम है ये आपको, ताकि बच्चा प्रिपेयर हो सके, अच्छे नंबरात से कामयाब हो सके। नहीं पता ना क्या आएगा, मैथ्स मुश्किल, साइंस मुश्किल, इंग्लिश मुश्किल, तेलुगु मुश्किल, हिंदी मुश्किल, मराठी मुश्किल, बहरहाल यहाँ अल्लाह का करम देखें, अल्लाह रब्बुल आलमीन का फजल देखें, थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत है, पुख्ते इरादे की ज़रूरत है, ज़बरदस्त प्रिपरेशन हो जाएगी इंशाअल्लाह, बिदनिल्ला। क्यों? जवाबात मालूम हैं, जवाबात पर किताबें मौजूद हैं। शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर किताब सलासतुल उसूल या उसूल सलासा कहें, इस्लाम के बुनियादी तीन उसूल, इसी किताब इसी इन्हीं सवालात पर मुश्तमिल है। ये एक मिसाल दे रहा हूं, और भी बहुत सारी मिसालें हैं। पूरी किताब हमने पढ़ाई है, पढ़ी है, हमारे शागिर्दों ने पढ़ी है, किताब है पूरी इस इन्हीं कब्र के सवालात के जवाबात पर, कि जब आपसे सवालात किए जाएंगे तो आप जवाब कैसे देंगे, क्या जवाबात हैं, उसकी दलीलें क्या हैं, आयतें क्या हैं, हदीसें क्या हैं, रब का माना क्या है, दीन का मतलब क्या है, इस्लाम की बुनियाद क्या है, नबी अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने का मतलब क्या है, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह का तकाजा क्या है, सब मौजूद है उसमें। और अल्लाह जज़ाए खैर दे उलमा को, जिनमें से एक का नाम मैंने अभी लिया, मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह रहम फरमाए उनमें से जो फौत हो चुके हैं, उनकी कब्रों को नूर से भर दे, सदक़े जारिया इल्म छोड़ गए, इंतफ़ाउ बे, इसका फायदा आज दुनिया उठा रही है, और जो बाहयात हैं अल्लाह उनकी उम्रों को दराज फरमाए, अल्लाह ताला उनके इल्म से हम सबको मुस्तफीद फरमाए। लेक्चर्स हुए हैं, दुरूस हुए हैं, बाकायदा होते रहते हैं दुरूस अकीदे के, खुदबात में बयान किया जाता है, पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है कि भाई रब की पहचान ऐसे होगी, दीन की पहचान ऐसे होगी, मोहम्मद सलम की पहचान ऐसे होगी, तीन सवाल। जरूरत है इंसान को फिक्र करने की। तो बात वहां पर पहुंची थी, तो हमने बताया था कि भाई क्या तैयारी होगी, कैसे तैयारी होगी, क्या जरिया है, क्या वसीले हैं कि जिनको मैं और आप अपनाएं, आंख बंद होने से पहले, सांस रुकने से पहले, मलकुल मौत हमारी रूह कब्ज करने से पहले, कि हम तैयार होकर जाएं, कि अचानक तैयारी कर लें, उन वसाइल को अपनी जिंदगी में जगा दें, उन चीजों पर अमल करें कि जिससे हमें कब्र में जो है जो पहला मंजिला है आखिरत का, और बहुत कठिन बहुत मुश्किल जो है इम्तिहान होने वाला है, और बहुत सख्त मरहला हमारे सामने आने वाला है, कि अल्लाह ताला हमें साबित कदम रख दे उसमें। तो उसके लिए क्या वसीले हैं, क्या करना होगा, तो मैंने बताया था एक आयत पढ़कर, भाई उससे पहले अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हदीस में इस बात को बयान फरमाया, इन्ना हादिहिल कुबूर, सही मुस्लिम की हदीस है, ममलूअतुन ज़ुल्मतुन अला अहलिहा, डार्क अंधेरा सख्त किस्म का कब्र वालों पर होगा, वहां रोशनी चाहिए जो ईमान की रोशनी मिलेगी आपको, साबित कदमी की सख्त जरूरत है कब्र में, और साबित कदमी के लिए याद रखिए सबसे पहली चीज, इस्लाम पर मरना जरूरी है। अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहल लदीना आमनु तक़ुल्लाह, ऐ वो लोगो जो ईमान लाए अल्लाह से डरो, ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो अल्लाह से डरो, हक तुकाती ही जैसे डरने का हक है, वला तमूतुन इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, आप बाकायदा खुतबात वगैरह में सुनते हैं इस आयत को, और मरो तो इस्लाम पर मरो, क्योंकि यही वो दीन है जो सच्चा है, जिसका आपको जवाब देना पड़ेगा। अगर आप दीन पर नहीं मरे, इस्लाम पर नहीं मौत हुई, कुफर पर या मुर्तद होकर मर गए, तो फिर ऐसी सूरत में आपका दीन फिर इस्लाम नहीं रहा, फिर क्यामत कब्र के जो दूसरा सवाल होगा, दीन क्या है, तो आप इस्लाम नहीं बोलेंगे, फिर दीन पर मरना जरूरी है, दीन पर मरने के लिए दीन पर रहना जरूरी है, क्योंकि मरने का पता नहीं है ना कब मरेंगे। मन आशा ला शई माता अले, कायदा है, प्रिंसिपल है, जो जिस पर जिस चीज पर जिंदगी गुजारेगा उसी पर उसकी मौत होगी, दीन पर जिंदगी, दीन पर मौत, बेदीनी जिंदगी, बेदीनी मौत,
नमाज पर जिंदगी, नमाज पर मौत, जाते हुए आते हुए या नियत करते हुए या दो नमाजों के बीच में। मन मा आशा आला शही माता आ रहे, जैसी जिंदगी वैसी मौत। पीने वाला पीते पीते मरेगा, खाने वाला खाते खाते मरेगा, देखने वाले देखते देखते मरेंगे, सुनने वाले सुनते सुनते मरेंगे। अल्लाह मुझे और आपको खात्मा बिल खैर की तौफीक अता फरमाए। इस्लाम पर मौत जरूरी है। दूसरी बात, मैंने बताया था पिछले दर्श में एक आयत पढ़ी थी जो इस मौजू में बड़ी अहम आयत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया युसब्बितुल्लाह, हम सब अल्लाह के मोहताज हैं, दुनिया में भी, कब्र में भी, उसके बाद भी। दुनिया में वो तौफीक दे, हिदायत दे, इसीलिए हम सूरह फातिहा में, जो कि हर नमाज में पढ़ी जाती है, अब देखिए जनाजे जनाजा जिसमें रुकू सजदा नहीं है उसमें भी सूरह फातिहा पढ़ते हैं, फर्ज नमाज में भी सूरह फातिहा, सुन्नत में भी सूरह फातिहा, हर रकात में सूरह फातिहा पढ़ते हैं, क्योंकि उसके बाद नमाज नहीं होती है। उस सूरह फातिहा में एक बड़ी अजीम दुआ अल्लाह अज़्ज़ा वजल से मांगते हैं और वह है इहदिनस्सिरातल मुस्तकीम, हमको सीधा रास्ता दिखा। तो हिदायत अल्लाह देने वाला है, यहदी मन यशा। तो हिदायत दुनिया में जरूरी, हम अल्लाह के मोहताज के अल्लाह हमें हिदायत दे। वल्लदीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, और हिदायत मिलेगी कोशिश करने से, मेहनत करने से, जिद्दोजहद करने से। कब्र में साबित कदमी जरूरी है और अल्लाह की मदद चाहिए वहां भी। आमाल की कबूलियत जरूरी है, जो अल्लाह कबूल करे ताकि अमल का अजर हमें कयामत के दिन मिले, और अल्लाह की रहमत जरूरी है, रहम करे तो जन्नत मिलेगी, जहन्नम से अजाब बख्श दे, हम अल्लाह की बख्शिश के मोहताज, अल्लाह की रहमत के मोहताज। दुनिया में बहुत सारी चीजों के मोहताज, उसमें से अहम चीज हिदायत। कब्र में साबित कदमी के मोहताज, कयामत के दिन बख्शिश के रहमत के मोहताज। क्यों? बख्शिश होगी तो जहन्नम से बच जाएंगे, रहमत होगी तो जन्नत में दाखिला मिलेगा। जरूरी है दोनों चीजें। तो पल पल हम अल्लाह के मोहताज। अल्लाह ताला कयामत कब्र में साबित कदम रखेगा, कदम जमाएगा। किनको? अल्लदीना आमनू, जो लोग ईमान लेकर आए। बिलकौल साबित बिल हयात दुनिया व फिल आखिरा, कौल साबित के जरिए, पक्की बात के जरिए, दुनिया भी जिंदगी में भी और आखिरत में भी। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला की तफसीर मैंने बताई, उन्होंने कहा, फरमाया कौल साबित ला इलाहा इल्लल्लाह या अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह के जरिए अल्लाह साबित कदमी देगा। मैंने बताया था, लेकिन अफसोस सद अफसोस, हमें ला इलाहा इल्लल्लाह का माना ही नहीं मालूम। और यही बात रुकी थी, मुझे याद है अजान का वक्त हो गया था और मैंने बात रोकी थी कि ला इलाहा इल्लल्लाह के बारे में पूछो तो कोई कहता ला इलाहा, माना नहीं मालूम भाई। और उस पर अमल तो बड़ी बात है, बड़ी बात ही, वो तो वो भी जरूरी है, लेकिन एटलीस्ट जिसको कहते हैं अंग्रेजी में, माना इंसान को मालूम हो। पूछो भाई, मुसलमान हो, कितने साल से है? अब पैदाइशी भाई, अच्छा ठीक है, ला इलाहा इल्लल्लाह का माना बोलो। 40-40 साल मेहनत करते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह का माना बोलो। अल्लाह के सिवा कोई रब नहीं है, गलत। अल्लाह के सिवा कोई खुदा नहीं है, गलत। अल्लाह के सिवा कोई मालिक नहीं है, गलत। अल्लाह के सिवा को अल्लाह एक है दो नहीं है, गलत। अल्लाह के सिवा कोई खालिक नहीं है, गलत। अल्लाह के सिवा कोई हाकिम नहीं है, वो भी बातें बड़े बता दें। हुकूमत सिर्फ अल्लाह की चलना जमीन पर। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला हाकिम इल्लल्लाह, गलत तफसीर। इलाह का ये इलाह का माना अरबी में ना खालिक है, ना मालिक है, ना खालिक है, और ना एक है। अल्लाह के सिवा अल्लाह दो नहीं है, एक है, जो बोलते हैं ना तर्जुमे में बाल लोग, वो भी नहीं है इलाह का माना। और हाकिम भी नहीं है, इलाह का माना होता है माबूद। तो ला इलाहा इल्लल्लाह का उर्दू सही तर्जमा में बताया, रोका था मैंने यहीं पर अपनी बात को, या रोकी थी मैंने अपनी बात को। ला इलाहा इल्लल्लाह का सही तर्जमा, अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं है, अरबी में ला माबूद बिहक इल्लल्लाह। ये ला इलाहा इल्लल्लाह से हमें साबित कदमी मिलेगी कब्र में। अल्लाह फरमाता, अल्लाह साबित कदम रखेगा पक्की बात के जरिए। ये पक्की बात ला इलाहा इल्लल्लाह है, ईमान है। इस ला इलाहा इल्लल्लाह की कदर कीजिए, इसको समझिए। ला इलाहा इल्लल्लाह क्या है? अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। सच्चा बोलना भी जरूरी है, क्यों? माबूद झूठे भी हैं। इसीलिए अरबी में तर्जमे में इसकी तफसीर में उलमा ने लिखा ला माबूद बिहक्किन। अगर सिर्फ ला माबूद इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, मतलब अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं की जाती है, तो भाई सूरज की इबादत करते हैं ना लोग, जानवरों की इबादत करते हैं ना लोग, आप कह रहे हो अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं की जाती? की जाती है, वो झूठ है। सच यह है कि अल्लाह की इबादत करनी चाहिए, हक यह है कि अल्लाह की इबादत करनी है। बिल्कुल सही है जवाब आपका।
ला माबूदा बेहक इल्लल्लाह, हकीकत में अल्लाह के सिवा कोई इबादत की, ये जिंदगी भर याद रखना। आधी रात को उठाकर अगर पूछूं, हां बिलाल भाई, बिलाल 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 भाई है ना, अल्लाह जज़ाए खैर दे, वो बनारस वाले हमारे जो है, उन्होंने अल्लाह के फजल के बाद वो पहला शख्स है जिन्होंने जो है इस प्रोग्राम को शुरू करने की दरख्वास्त की थी, तो पूरा अजर उनको मिल रहा है। उसके बाद ये तमाम साथी हैं, अल्लाह जज़ाए खैर दे, लेकिन पहला शख्स वो बिलाल भाई है। अल्लाह दिल से दुआएं उस भाई के लिए इंशाल्लाह, जिनको मैंने देखा नहीं है अब तक, मुलाकात नहीं है उनसे मेरी, अल्लाह मिलाएगा इंशाल्लाह, दुनिया में मिलेंगे इंशाल्लाह। ये सऊदीया में रहते हैं, रियाद या दम्मा वगैरह में किसी इलाके में रहते हैं। बहरहाल, तो अगर आधी रात को उठाकर पूछूं क्या नाम है आपका, नींद में वो कहें बिलाल नाम है मेरा, तो इससे ज्यादा याद रखना चाहिए ला इलाहा इल्लल्लाह का माना और मतलब। क्या मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा हकीकत में कोई माबूद नहीं, फिर इसको समझना चाहिए माबूद नहीं है का मतलब क्या, नफी और इस्बात, इनकार और इकरार। ला इलाहा माबूदान बातिल का इनकार, इल्लल्लाह अल्लाह के एक सच्चे माबूद होने का इकरार, यानी दुनिया में कोई चीज इबादत के लायक नहीं है सिवाय अल्लाह की। ना फरिश्ते इबादत के लायक है, ना पैगंबर इबादत के लायक है, ना शबे वहदर इबादत के लायक है, ना हैवाना जमादत, नथिंग, कोई भी चीज इबादत के लायक नहीं है इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह की। अल्लाह अकेला इबादत, ये ला इलाहा का मीनिंग है, उसका तकाजा ये है कि जिंदगी भर अल्लाह की इबादत करो। वअबुदुल्लाह वला तुशरिकु बिही शैया, अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक मत करो, ये जरूरी है। बोलते कलमे पर मौत होना पड़ी ना, हमने हदीस है, कलमे को समझनी जरूरी है, खाली पढ़ना नहीं है, उसका मीनिंग समझ गए आप, उसका तकाजा यह है कि जिंदगी में कोई भी इबादत करनी हो, कौली फैली, ठीक है, बाहरी बातिनी, माली बदनी, इनफरादी इज्तिमाई, ऐसी करो कि अल्लाह की इबादत में किसी को नहीं मिलाना। क्यों? ला इलाहा इल्लल्लाह, दुनिया का सबसे बड़ा सच, दुनिया का सबसे बड़ा खजाना। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की थी कि अल्लाह मुझे एक ऐसी ऐसा जिक्र सिखा, ऐसी दुआ सिखा कि उससे मैं मांगू पुकारू तुझको, तो अल्लाह ने फरमाया ए मूसा कहो ला इलाहा इल्लल्लाह। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह किताबुत तौहीद में हदीस नकल की मशहूर हदीस है, मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह तेरे सारे बंदे तो पढ़ते हैं ये, कहा कि सुनो मूसा, अगर कायनात की सारी मखलूक, आसमान की सारी मखलूक, आसमान में सारे बसने वाले मेरे, आसमान में सारे रहने वाले मेरे सिवा, वह आमिर होना गैरी के अल्फाज हैं, आसमान में रहने वाले, क्योंकि अल्लाह ऊपर है ना, नीचे नहीं, हर जगह मौजूद नहीं है, तो आसमान में रहने वाले सारे सारे लोग सिवाय मेरे और जमीन की सारी मखलूक सबको एक पल्ले में रख दिया जाए और दूसरे पल्ले में तराजू के ला इलाहा इल्लल्लाह रख दिया, फमाल ला इलाहा इल्लल्लाह, यह भारी हो जाएगा, यह ला इलाहा इल्लल्लाह बहुत मामूली बात नहीं है, मुसलमान का सबसे कीमती शय है, लेकिन अफसोस उसको समझता नहीं है, बोलता है ला इलाहा इल्लल्लाह, जाके कब्र पे सजदा करता है, इसका मतलब नहीं समझाओ। क्या मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह? अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, यानी इबादत जितनी होगी जिसमें से एक सजदा है, तो सजदा भी इबादत है, तो इबादत सारी अल्लाह की करनी है, तो सजदा भी अल्लाह का करना है, वहां जाके कैसे सजदा कर रहा है? फिर हम चाहते हैं कि कब्र में साबित कदमी हो, कैसे साबित कदमी, कब्र के जवाब सही कैसे मिलेंगे बताइए मुझे आप। तो ये तौहीद अकीदा, ये खजाना है, इसकी हिफाजत कीजिए, लुटेरे लूटना चाहते हैं इस खजाने को। अकीदा वेरी इंपॉर्टेंट है, आपका बच्चा, आपकी औरत, आपकी बीवी, औरत बाज इलाकों में होता है, मेरी औरत मतलब मेरी बीवी, आपकी बीवी, आपके बच्चे, आपके घर वाले साइंस पढ़ लिए, मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, कंप्यूटर साइंस, फला इंग्लिश, हिंदी, मराठी, वो ये सब अकीदा पढ़े, उसूल सलासा सलासतुल उसूल पढ़े, कशफुशुबात, किताबुत तौहीद, कवायद अरबा, उसूल ईमान पढ़े नहीं पढ़े, हम चाहते हैं कि हमारा कब्र, हमारे हमारा कब्र जो है, हमारी कब्र जो है नूर से भर जाए, मनव्वर हो जाए। आपके बच्चों को, आपकी औलाद को सवालात के जवाबात नहीं पता, पूछो तीन सवालात क्या है, सवालात नहीं मालूम, जवाबात नहीं मालूम, पूछो अल्लाह हमारा रब है का मतलब क्या है, कैसे हमने अपने रब को पहचाना, बताओ अल्लाह का हक क्या है, अगर पूछ लो नहीं पता, मोहम्मद सल्लम के बारे में पूछो नहीं पता, इस्लाम का मीनिंग क्या है बताओ, दीन इस्लाम जवाब है ना, मेरा दीन इस्लाम है, इस्लाम का मीनिंग क्या है बताओ, इस्लाम के पिलर्स क्या है बताओ, इस्लाम के अरकान क्या है, उन अरकान की मुख्तसर तशरी बता दो, कुछ नहीं मालूम, साइंस पढ़ लिए, मैथ्स पढ़ लिए, सब पढ़ लिए, ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि मत पढ़ाइए, पढ़ाइए, इसका फायदा दुनिया में, कब्र में आपके बच्चों को जो सवालात और आने वाले उसकी क्या तैयारी करें। तो ईमान बहुत जरूरी है, अकीदे पर मौत जरूरी है, शिर्क से बचना बहुत जरूरी है, और दूसरी चीज अमल सालेह, नेक अमल,
देखिए उसूल थलासा जो किताब है ना, छोटी सी किताब है, पढ़ाइए आप, पढ़िए आप। अगर आपने नहीं पढ़ी है किसी आलिम के पास, ब्रदर नहीं, ब्रदर खुद नहीं पढ़ा तो आपको क्या पढ़ाएगा? फाकिदु शैलाई होते हैं, जिसके पास कुछ नहीं वो क्या देगा? मैं डॉक्टर नहीं हूं, आप मुझसे जो है मेडिकल साइंस के बारे में, दवाओं के बारे में पूछते, मैं क्या दूंगा आपको? कुछ नहीं दूंगा। मेरे पास जो है वो मैं दूंगा, जो मैंने नहीं, मैं हासिल नहीं किया वो आपको कैसे दूंगा? तो ब्रदर सिस्टर्स को साइड में रखिए, उलमा मौजूद है दुनिया में हर जगह, उलमा से इस किताब को पढ़िए, ऑनलाइन पढ़िए, आजकल चल रहे हैं माशाल्लाह ऑनलाइन मसले, आप घर बैठे पढ़िए, खवातीन भी पढ़िए, बच्चे भी पढ़े, सब पढ़े, पता चले उनको उसूल थलाथा क्या है, हमारा रब अल्लाह है, रब का माना क्या है, रब का माना मालिक, रब का माना मुदब्बिर, रब का माना ये है कायनात का निजाम चलाने वाला मिसाल, ठीक है। हमने अपने रब को कैसे पहचाना, हमने अपने रब को दो चीजों से पहचाना, बड़ी प्यारी प्यारी इबारतें, बड़ी प्यारी प्यारी सहल सहल, वेरी इजी। हमने अपने रब को दो चीजों से पहचाना, नंबर एक उसकी निशानियों से, नंबर दो उसकी मखलूक से। निशानियां जैसे सूरज और चांद वगैरह हैं, रात और दिन है, मखलूक आसमान जमीन ये सब जो है मखलूक है, हमने ऐसे अल्लाह को पहचाना। क्या दलील है कि अल्लाह हमारा रब है? अलहमद, जरा पानी देना खान साहब थोड़ा सा, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये दलील है। सूरह फातिहा सब हम बच्चों को मालूम है। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जो सारे जहानों का रब है, जज़ाकअल्लाह खैर। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जो सारे जहानों का रब है, रब्बिल आलमीन, आलमीन, हम आलमीन में से अल्लाह हमारा भी रब है। बिस्मिल्लाह। बहरहाल ईमान अकीदा पढ़ाइए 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 पढ़ाइए, अकीदा सही तो अकीदा सही होगा अगर गुनाहों की, देखिए वक्त का ख्याल करते हैं, अकीदा सही होगा जिस अकीदे से साबित कदमी होगी कब्र में, अकीदा सही होगा अगर गुनाह ज्यादा भी हो जाएं और अल्लाह ने यह चाहा कि इसको इसकी गुनाहों की सजा दो दोज़ख की आग में, फिर भी जन्नत की उम्मीद बाकी रहती, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लम की एक हदीस है जिसमें अल्लाह ताला फरमाएगा हमारे नबी सल्लम को जाओ, अल्लाह ताला हमारे नबी सल्लम की सिफारिश कबूल करेगा, शफात कबूल करेगा और इजाजत देगा सिफारिश करें, वो सिफारिश करेंगे, फरिश्तों को हुक्म दिया जाएगा जाओ हर उस शख्स को निकाल कर रहा हूं दोज़ख की आग से जिसके दिल में जर्रा बराबर क्या कहते हैं राई के दाने के बराबर भी ईमान था, तो निकाला जाएगा जिनके अकीदे सही थे और गुनाहों की पादाश में, गुनाहों की सजा पा रहे थे दोज़ख में, उनको निकाला जाएगा, जन्नत में दाखिल किया जाएगा। हर मुसलमान जन्नत में नहीं जाता, हर वो मुसलमान जन्नत में जाएगा इंशाल्लाह एक ना एक दिन जिसका अकीदा सही था, जो शिर्क पर नहीं मरा। मैं बहुत अहम नुकता है, इस बात को समझे। आमतौर पर जो मुसलमान जन्नत, हर मुसलमान जन्नत जो चाहे करो, ऐसे नहीं शिर्क करके मरोगे तो जन्नत में जाओगे, तुम कैसे मिलेगी जन्नत में? ना कब्र के अजाब से निजात मिलेगी, ना जहन्नम के अजाब से निजात मिलेगी। बहरहाल हजरत वकी बिन, तो एक चीज तो यह है जो मैंने बयान किया, क्या है? ईमान। दूसरी चीज इस्तकामत। इस्तकामत से जो है कब्र में जो है आपको कब्र के सवालात आसान होंगे, जवाबात आसान होंगे, साबित कदमी उसकी दलील। मैंने सूरह फुसिलत की आयत पढ़ी जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नल्लज़ीन, इस्तकामत का मतलब दीन पे हमेशा जमे रहना। इससे पहले इस्तकामत की तशरीह हो चुकी है, मुझे अच्छी तरह याद है, इसी जगह पर अल्लाह ताला फरमाता है इसकी दलील, इन्नल्लज़ीन क़ालू रब्बुना अल्लाह थुम्मा इस्तकामू, जिन लोगों ने यकीनन, जिन लोगों ने कहा हमारा रब अल्लाह है, ईमान लाए अल्लाह पर, कहा हमारा रब अल्लाह है, थुम्मा इस्तकामू, फिर अपने इस कौल पर, अपने इस ईमान पर, अपने इस अकीदे पर जम गए अपनी पूरी जिंदगी। जो अल्लाह चाहता था वो किए, जहां अल्लाह देखना चाहता था वहां उसको दिखाए, जो अल्लाह सुनना चाहता है उसको वो सुनाए, जहां अल्लाह पसंद करता था वहां हम गए सारे काम, ठीक है। तो ये दो काम, ईमान लाए, इस्तकामत की जिंदगी। ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, जब कब्रों में जाएंगे तो फरिश्ते उतरते रहेंगे उनके पास पैदर पे, एक दो नहीं कई फरिश्ते आएंगे कब्रों में तीन खुशखबरियां लेकर, अल्ला तखाफू वला तहजनू वाबशिरु बिल जन्नति लती कुंतुम तुअदून, खौफ न करो, गम न करो, खुशखबरी हो तुम्हें उस जन्नत की जिसका तुमसे वादा किया जाता था, खौफ आगे के लिए पता नहीं क्या होगा, कब्र में है हम पहुंच गए, मत डरो क्योंकि इस्तकामत की जिंदगी, दीन पर जमे जमकर आ गए हो, दीन पर तुमने अमल किया है अपनी हयात में, अपनी लाइफ में, भूले नहीं दीन को, अल्लाह को, दीन को, अल्लाह की इबादत को नहीं भूले, इस्तकामत की जिंदगी गुजारे, खौफ मत खाओ, वला तहजनु जो गुजर चुका है उसका गम ना करो, वाबशिरु बिल जन्ना, जन्नत की खुशखबरी ले लो जिसका वादा तुमसे किया जाता है। इस आयत की तफसीर में बड़ी प्यारी बात इमाम वकी बिन जर्राह रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं, खुशखबरी तीन जगह दी जाएगी इंसान को, खुशखबरी तीन जगह दी जाएगी इंसान को, नंबर एक मौत के वक्त, नंबर दो कब्र में, नंबर तीन कयामत के दिन जब उठाया जाएगा। अल्लाह से दुआ, अल्लाह ताला मुझे और आपको इन खुशखबरियों को पाने वाला बनाए और उसके असबाब को जिंदगी में अपनाने वाला बनाए, आमीन या रब्बल आलमीन। उसके बाद
इस्तकामत के बाद फराइज फर्ज चीजें हैं ना, इसका एहतमाम, और फर्ज के अलावा नफिल भी। फराइज क्या फर्ज? फर्ज मालूम, जिसका ऑर्डर अल्लाह ने दिया है, जैसे पांच वक्त की नमाज है, रमजान के रोजे, जकात, ये तमाम फराइज हैं। इसके अलावा सदका खैरात वगैरह नफिल छे, नमाजों में भी नफिल है, मैं तफसीर में नहीं जाना चाहता हूं। तो ये जो आमाल सालेहा इसको कहते हैं, नेक आमाल, ये भी आपको साबित कदमी का जरिया बनेंगे कबर में। उसके लिए मैंने एक हदीस पढ़ी अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला की, उसके लिए मैंने अबू हुरैरा की एक हदीस पढ़ी, जिस हदीस में, लंबी हदीस है, उसका खुलासा मैं आपको बता दूं, जिस हदीस में यह बताया गया कि नेक अमल किस तरीके से जरिया बनते साबित कदमी का। नेक अमल में भी देखिए फर्ज और नफिल दोनों चीजें हैं। अभी ईशा की नमाज होने वाली है यहां पर थोड़ी देर में, फर्ज है वो, फजर फर्ज है, लोग जुमा जुमा पढ़ते अक्सर, बोलते अल्लाह 70 माहों से ज्यादा रहम करता, भाई झूठ, अल्लाह 70 माहों से ज्यादा रहम करता ही नहीं। रहमत के अल्लाह ने 100 हिस्से किए, 99 अपने पास रखे, 99 एक हिस्सा दुनिया में डाला, माओं में भी नहीं है लफ्ज हदीस में, दुनिया में रखा अल्लाह ने एक हिस्सा, उस एक हिस्से का असर मां को देखिए, बाप को देखिए, इंसानों को देखिए, जानवरों को देखिए, कितना असर है उस एक पार्ट का रहमत के, 99 अपने पास रखे, तुम 70 बोलते हो, उसकी कोई हदीस ही नहीं है 70 की। बहरहाल हर बात गलत बनेगा, बहुत सारी गलतियां हैं हमारे अकवाल में और चीजों में। बहरहाल तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया कि ऐसे अल्लाह ताला जो है रहम करने वाला है, बहुत ज्यादा रहम करता है। तो लोग समझते हैं कि रहमत अल्लाह बहुत रहम करता है, इसका मतलब यह है कि गुनाह करते जाओगे। ईमान डरने और उम्मीद करने का नाम है। सिर्फ डरना भी ईमान नहीं है, सिर्फ उम्मीद करना भी ईमान नहीं है। डरो पकड़ से, उम्मीद करो अजर की, रहमत की, सवाब की, डरो उम्मीद करो, दोनों चीजें होनी चाहिए। और मरते वक्त तो बड़ा अहम मसला जो बताया गया, मरते वक्त क्या चीज होनी चाहिए? रहमत गालिब होनी चाहिए और उम्मीद गालिब होनी चाहिए। मरते वक्त जब गुनाह करो दुनिया में, जिंदगी में, तो डर गालिब होना चाहिए, और नेकी करो तो उम्मीद गालिब होनी चाहिए, और आम हालात में दोनों चीजें आपकी जिंदगी में होनी चाहिए। बहुत अहम नुकता है जो उलमा ने बयान किया। और मैंने जो हदीस पढ़ी अबू हुरैरा की, नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं मय्यित को जब कब्र में रख दिया जाता है तो वो जो है जो उसको छोड़कर उसके घर वाले जाते हैं ना वापस, तो उनके लौटने की कदमों की आहट सुनता है, उसको सुनाई दी जाती है। उसके बाद उसने फरमाया मोमिन होगा तो, मोमिन अगर होगा तो उसकी कब्र में उसकी उसकी जो नमाज है वो सर के पास आएगी, रोजा उसके दाहिने साइड होगा। अल्लाह, देखिए कैसे कवर करेंगे मय्यित को, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह मुझे और आपको नमाजी बनाए, रोजेदार बनाए, सदका खैरात करने वाला, सिला रहमी करने वाला बनाए। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं रोजा उसके सर के पास आ जाएगा, और सियाम अफन नमाज उसके सर के पास, और रोजा जो है उसके दाहिने तरफ, दाहिने जानिब, जकात जो है उसके बाएं जानिब, जकात उसके लेफ्ट साइड बाएं जानिब, उसके बाद सदका नेकी, सदका सिला रहमी, भलाई, लोगों के साथ एहसान, ये भी अच्छे काम है ना, ये सब जो है उसके पैरों के पास आ जाएंगे। सर दाएं बाएं पैर, सर के पास नमाज, दाएं जो है क्या बताया हमने, रोजा, और बाएं जकात, नमाज, रोजा, जकात पैरों के पास, बाकी के नेक काम पूरा करो। उसके बाद क्या होगा, उसके पास कहीं से भी उसको आने नहीं दिया जाएगा, अजाब नहीं आएगा, इधर से अजाब आएगा रोक दिया जाएगा, कहा यहां से कोई जगह नहीं है, दाएं तरफ से अजाब, वहां से कोई जगह नहीं, बाएं तरफ से यहां से कोई मदखल नहीं है, जगह नहीं, पैरों के पास से कहीं से भी कोई जगह नहीं, मोमिन सेफ कर लिया जाएगा। क्यों? उसने नमाज पढ़ी, रोजा रखा, सदका खैरात किया, जकात अदा की, ये सारे अच्छे अच्छे काम किए, और अल्लाह के नबी सल्लम आगे फरमाते हैं यही उसका मामला होगा। और उसके बाद आगे की लंबी हदीस है जिसमें, जो इससे पहले हदीस आपने सुनी, कि फिर जन्नत की खुशखबरी उसको दी जाएगी और सवालात के सही से जवाब देगा। जहां तक काफिर का मामला है तो अजाब आएगा तो कहीं कोई बचने का रास्ता नहीं होगा, सर के पास कोई चीज उसको रोकने वाली नहीं होगी अजाब को। क्यों? इसने दुनिया में कोई काम किया ही नहीं, ना नमाज पढ़ी, ना रोजा रखा, ना ज़कात। तो इस हदीस में जो सईद ने बयान की हसन सनद की रवायत है, इससे ये चीज मालूम होती है कि नेक आमाल ये सबब बनते हैं नजात का। लिहाजा मैं और आप नेक आमाल करें, फराइज का एहतमाम करें, भाई फर्ज चीजें छोड़ देते हैं लोग, और यही मैं कहना 70 माह से ज्यादा रहम करता है। अब देखिए एक बात, मुझे अभी कल बहुत गुस्सा आ रहा था, एक चीज सोचकर मुझे बहुत गुस्सा आया। कुरान कब पढ़ते? रमजान में। रमजान इबादत का महीना है, नफिल की तरावी का एहतमाम करें। रमजान जाके कितने महीने, लॉकडाउन में चला गया ना रमजान, चलिए
کیا رمضان صرف عبادت کا مہینہ ہے, اعمال کا مہینہ ہے؟ نہیں کیا. باقی مہینے کیا ہے؟ کھیلنے کے مہینے, کودنے کے مہینے, سونے کے مہینے, عمل نہیں کریں گے. بھائی آج کل جو ہے میں نے بتایا نا, موتیں بہت ہو رہی ہیں کووڈ 19 میں, اس کے علاوہ بھی بعض لوگ مر رہے ہیں, بعض لوگوں کو مارا جا رہا ہے. کب ہماری روح قبض ہو جائے ہمیں نہیں پتا. کیا تیاری ہم نے کی ہے بتائیے؟ قبر میں ثابت قدم رہنے کے لیے ایمان چاہیے, لا الہ الا اللہ صحیح چاہیے, عقیدہ مضبوط چاہیے, نیک عمل چاہیے, فرائض کا اہتمام. کیا ہم نے کیا ہے فرائض کا اہتمام یا فرائض چھوڑ رہے ہیں ہم؟ اس سے اپنے ہم اسی طریقے سے اللہ کے راستے میں شہادت, یہ بھی سبب بنتا ہے, اور جو ہے اللہ کے راستے میں جو ہے شہید ہونا, اور بعض روایتوں میں آیا جیسے کہ صحیح حدیث ہے سورہ ملک پڑھنا, 34 پارے کی سورہ ملک, مسلم احمد کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں فرمایا سورہ ملک اور سورہ الف لام میم سجدہ, یہ جو ہے قیامت کے دن یہ قبر میں جو ہے اس کا ذریعہ بنیں گے. اسی طریقے سے جو پیٹ کی موت سے جو ہے مر جائے وہ بھی جو ہے سب نجات کا ذریعہ بنے گی یہ چیز قبر میں. یہ تمام چیزوں کی دلیلیں جو ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. اسی طریقے سے ایک اور ایک اہم سبب دعا کرنا اللہ سے, ایمان لے کر آئے, فرائض کر رہے ہیں, نفل کر رہے ہیں, بات سیدھے تو مرنا پیٹ کے عمل سے یہ ٹھیک ہے, شہادت اللہ کے راستے میں شہید ہونا. اس کے علاوہ کیا چیز ہے؟ اس کے علاوہ آپ کو جو ہے دعا کثرت سے کرنی پڑے گی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی ہے, بخاری مسلم کی حدیث ہے, ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کان یدعو فی الصلاۃ, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں اکثر یہ دعا کرتے تھے, اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال واعوذ بک من فتنۃ المحیا وفتنۃ الممات, اللہم انی اعوذ بک من المأثم والمغرب. یہ بڑی پیاری دعا ہے, اس سے پہلے بھی بیان کیا شاید ہم نے. تو اس دعا میں کیا اللہ کے رسول نے کئی چیزوں سے پناہ مانگی, اس میں سے عذاب قبر سے پناہ, اور اللہ کے رسول نے بیان بھی کیا ہے کہ قبر کے عذاب سے اپنی امت کو. یہ تو خود آپ کا عمل رہا نا بھائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نماز میں اللہ کی پناہ مانگتے تھے, تو کیا ہم ہمارا حال تو یہ نماز پڑھتے نہیں ہے؟ تو نماز میں اللہ کی پناہ مانگنا تو دور کی بات ہے, وہ تو نماز کی دعا ہے, ہم نماز ہی پڑھتے نہیں ہیں, اور ہمیں امید ہے, ہم چاہتے ہیں, ہم کہتے ہیں 70 ماہوں سے زیادہ رحم کرے گا اللہ, ہم جو ہے قبر کی فکر میں ہی نہیں ہے, جبکہ جو ہے قبر کی فکر میں ہمارے سلف صالحین کی زندگیوں کو پریشان کر دیا. وہ سوتے نہیں تھے, روتے تھے بہت زیادہ, بہت پریشان ہوتے تھے, بہت سارے یحییٰ بن معاذ رحمۃ اللہ علیہ, عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ, سلف صالحین کے بہت سارے واقعات ہیں, وقت نہیں ہے کہ ہم اس کی طرف اشارہ کریں, بہت سارے واقعات جو میں نے نوٹ کیا تھا لیکن وقت نہیں ہے, کہ وہ لوگ ڈرتے تھے, گھبراتے تھے جب قبر ان کو یاد آتی تھی. بعض تو ایسے بھی ہیں جو گھر میں جو ایک گڑا بنا دیے تھے, اندر جاتے تھے, خطبے میں ہم نے بتایا تھا, اندر جا کر اوپر سے بند کر لیتے تھے ڈور, دیکھتے تھے اندھیرا ہے, گھبراہٹ ہے. پریپریشن دیکھیے, کسی سلف کے بارے میں میں تو ایسے تیار رہتا ہوں, میں روزانہ, یہ ایک سلف نے یہ کہا, شاید تابعی تبع تابعی ہیں, نام یاد نہیں آ رہا ہے, وہ کہتے ہیں کہ میں ایسے رہتا ہوں دنیا میں ریڈی, ایسے جیسے تیار, کہ ملک الموت, ایسے سمجھتا ہوں میں کہ ملک الموت جو روح قبض کرنے والا فرشتہ دروازے پہ کھڑا ہے, اب آئیں گے وہ میری روح قبض کر لیں گے, ریڈی. ہمارا حال کیا ہے؟ ایسے دنیا میں مگن ہے کہ موت کو بھول گئے, قبر کے عذاب کو بھول گئے. بہرحال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو تعلیم دی کہ وہ تشہد میں جو ہے, تشہد کے بعد جو دعا ہے اس میں جو ہے وہ کریں, کیا قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ طلب کریں. تو دعائیں بھی پڑھنا, اسی طریقے سے جنازے کی دعا بھی اگر آپ کو یاد ہے, اگر بولنا پڑتا ہے تب معذرت کے ساتھ, یاد ہونی چاہیے سب کو. اس میں آپ دیکھیں میت جس کے لیے ہم دعا کرتے ہیں تو اس کو بھی قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ کے لیے دعا کرتے ہیں, وَأَدْخِلْهُ الْجَنَّةَ, لمبی دعا ہے وہ جو صحیح مسلم کی روایت ہے, وَأَدْخِلْهُ الْجَنَّةَ وَعِدْهُ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ وَمِنْ عَذَابِ النَّارِ, اللہ اس میت کو جو مر چکا ہے ہم جس کی نماز جنازہ پڑھ رہے ہیں, اے اللہ اس کو قبر جنت میں داخل کر دے, اور قبر کے عذاب سے اور جہنم کے عذاب سے تو بچا لے. تو خود اپنے لیے بھی, دوسروں کے لیے بھی دعائیں, یہ بھی ذریعہ بنیں گے انشاءاللہ, جس سے جو ہے ہم قبر کے عذاب سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیث میں اپنی امت کو تعلیم دی جو صحیح مسلم کی حدیث ہے, تعوذ باللہ من عذاب القبر, تعوذ باللہ من عذاب القبر, اللہ کے قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ طلب کرو. اور عثمان رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے, وہ قبر پر بیٹھ کھڑے ہوتے تھے. ایک واقعہ بتا دوں میں, باقی چھوڑ دیتا ہوں, دو واقعہ سے دو قول, ایک واقعہ ایک دوسرا قول ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ جو مشہور تیسرے خلیفہ گزرے ہیں, عثمان رضی اللہ عنہ جب قبر کے پاس جاتے تو بہت روتے تھے, اتنا روتے کہ آپ کی داڑھی تر ہو جاتی تھی. آپ کو دیکھ کر لوگ ساتھی کہتے تھے جنت کا ذکر ہوتا ہے تو آپ نہیں روتے ہیں, جہنم کا ذکر کیا جاتا ہے تو آپ نہیں روتے ہیں, یہاں قبر کے پاس کیوں رو رہے ہیں آپ؟ تو انہوں نے فرمایا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا, القبر اول منازل الاخرہ,
فَإِنْ يَنْجُو مِنْهُ فَمَا بَعْدَهُ أَيْسَرْ مِنْهُ وَإِنْ لَمْ يَنْجُو مِنْهُ فَمَا بَعْدَهُ أَشَدُّ مِنْهُ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس لیے روتا ہوں قبر کے پاس کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث مجھے یاد ہے, اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا قبر آخرت کی پہلی منزل ہے, یہاں نجات مل جائے تو اس کے بعد کے مراحل آسان ہو جائیں گے, یہاں اگر پھنس جائے تو آگے اس سے زیادہ اس کو پھنسنا ہوگا. اسی لیے میں بار بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو یاد کر کے روتا ہوں. اور اللہ کے نبی نے فرمایا میں نے کبھی کوئی خطرناک منظر قبر سے بڑھ کر نہیں دیکھا. ابو الدرداء رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں الا اخبرکم بیوم فقری یوم انزل قبری. کیا میں بتاؤں, ابو الدرداء بھی ایک صحابی ہیں, کہتے ہیں اپنے ساتھیوں سے کیا میں تم کو بتاؤں کہ میں فقیر قبر رہوں گا, کس دن فقیر بن جاؤں گا میں, جس دن مجھے قبر میں ڈالا جائے گا اس دن میں فقیر بن جاؤں گا. یہ صحابہ ہیں جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے, جن کے بارے میں ہمارا یہ عقیدہ منہج ہے کہ جنتی ہیں. میرا اور آپ کا کیا حال ہے, کیا کوئی گارنٹی ہے؟ نہیں ہے. دیکھیے کنفرم ہے نا میں اور آپ قبر میں جانے والے ہیں, اس کی کیا پریپریشن, کیا تیاری ہو, کتنی مرتبہ میں اور آپ دعا کر رہے ہیں. اور عقیدے کی حفاظت, اپنے بچوں کو عقیدے کی تعلیم دینا, اپنے بچوں کو جو ہے ایمان کی تعلیم دینا. صحابی کہتے ہیں کہ ہم جب بچے چھوٹے تھے, بات ایک بتا رہا ہوں ختم کر رہا ہوں, بہت اہم نقطہ ہے. ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ تقریباً, سنیے بچوں کو قرآن پڑھاتے ہیں نا, اس لیے مجھے یاد آ رہی ہے اور یہ بولوں گا میں اس کے بعد ختم, ٹائم خلاص. کہتے ہیں جندب, عفوا ابو ذر نہیں ہے وہ, جندب رضی اللہ عنہ, جندب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم مدینہ میں جب بچے تھے چھوٹے, ہم کو ایمان کی تعلیم دی جاتی تھی قرآن کی تعلیم سے پہلے, پھر ایمان کی تعلیم ہمیں ملی, پھر ہم نے قرآن کی تعلیم لی تو ہمارا ایمان بڑھ گیا. تمہارا یہ حال ہے, جندب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں تمہارا یہ حال ہے لوگو کہ تم قرآن کی تعلیم لیتے ہو ایمان کی تعلیم نہیں لیتے ہو. ختم ہو گیا قول. ایمان کی تعلیم قرآن کی روشنی میں دی جاتی تھی, اللہ اوپر ہے, اللہ ایک ہے, اللہ کے اسماء, اللہ کے صفات وغیرہ, تو ان کا ایمان پختہ ہو گیا. پھر انہوں نے جب قرآن پڑھا تو قرآن میں وہی سب دلیلیں ہیں, وہی ساری چیزیں جو پڑھائی گئی جو سکھائی گئی, تو ان کا ایمان بڑھ گیا. آپ کا بچہ قرآن پڑھتا ہے صرف, آپ کی بچی صرف قرآن, قاری صاحب, حافظ صاحب بس. اور معذرت کے ساتھ, افسوس کے ساتھ کہ قاری بھی ایسے جن کو قرآن تو پتا ہے لیکن لفظ کا معنی نہیں پتا ہے. کیوں؟ ان کے پاس فہم نہیں ہے قرآن کا. ہم چاہتے ثابت قدم رہو, ہمارا ایمان پختہ ہو. قرآن پڑھا کر سمجھتے ہیں کہ ہم نے کیا بولتے کشتی کو کنارے لگا دیا, سارا کام کر دیا, ہمارا بچہ قرآن پڑھ رہا ہے گھر میں, ختم. ایمان کی تعلیم قرآن سے پہلے دی جاتی تھی صحابہ کو. اس پوائنٹ کو یاد رکھنا. اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو ایمان کی تعلیم لینے کی, ایمان پختہ, عقیدہ پختہ, عقیدے کی پختگی کی, عمل صالح کی اللہ ہم سب کو توفیق دے. اللہ ہمارے قبر کے قبر کے حالات کو, قبر کے فتنے کو ثابت قدم دے, سوالات کے صحیح جوابات دینے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس کے بعد کے جو مراحل انشاءاللہ اگلے درس میں آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایمان پر موت دے, کلمہ ہمارے زبانوں پر جاری ہو جائے. آمین. وآخر الحمدللہ رب العالمین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کفارۃ المجلس پڑھ لیں. سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.